हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेरा नाम है शरण कुमार। आप देख रहे हैं इंडियन जुगाड़ टेक। दोस्तों फाइनली फ्लिपकार्ट की तरफ से मुझे जो है यहाँ पर Realme 2 Pro की डिलीवरी मिल चुकी है और मैंने इसे फ्लिपकार्ट की बिग बिलियन डेज सेल में परचेज़ किया था, जहाँ पर काफ़ी अच्छे ऑफर्स इस स्मार्टफोन पर चल रहे हैं। साथ में और भी स्मार्टफोन्स पर जो है काफ़ी अच्छे वहाँ पर जो है ऑफर्स दिए जा रहे हैं। तो यहाँ पर देखिए, ये कुछ बॉक्स आपको मिलेगा Realme 2 Pro का। वैसे शायद आप लोगों ने अनबॉक्सिंग पहले भी देख ली होगी, तो जो भी लोग देखना चाहते हैं वो देख सकते हैं Realme 2 Pro की अनबॉक्सिंग। तो फिलहाल ये है बॉक्स, और बॉक्स बिल्कुल वाइट कलर में यहाँ पर आपको मिलता है और यहाँ पर सामने की तरफ 2 Pro लिखा हुआ है, नीचे Realme, और इस तरफ आप देखेंगे तो Realme 2 Pro लिखा हुआ है। पीछे की तरफ अगर मैं आपको दिखाऊं तो यहाँ पर भी जो है फ़ोन के बारे में इतना कुछ नहीं लिखा गया है, सिर्फ Realme 2 Pro और उसके बाद में नेटवर्क इन्फॉर्मेशन और 4GB रैम वेरिएंट यहाँ पर बताया जा रहा है। 64GB इंटरनल स्टोरेज मिलेगी और जो मेड इन इंडिया यहाँ पर आपको लिखा हुआ मिल जाएगा। बाकी बॉक्स के अंदर यहाँ पर आप देखेंगे तो इसकी जो मैन्युफैक्चरिंग है वो यहाँ पर दी गई है। सितंबर 2018 में ये बना हुआ है। तो फिलहाल हम इसकी जो यहाँ पर इसके ऊपर जो ये पॉलीथीन लगी हुई इसे निकाल देते हैं और फिर इसकी अनबॉक्सिंग हम करते हैं। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले जो रेड कलर का सब्सक्राइब बटन आपको नीचे दिखाई दे रहा है उस पर क्लिक कर दीजिए और जो साइड में घंटी का आइकन आ रहा है उसको भी दबा दीजिए ताकि आप पाएं लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले। तो चलिए दोस्तों, करते हैं इस बॉक्स को ओपन और आपको दिखाते हैं Realme 2 Pro। तो फिलहाल आप देखेंगे कि यहाँ पर इस बॉक्स के अंदर आपको एक पैकेट और मिलता है। यहाँ पर Realme लिखा हुआ है। देखते हैं इसके अंदर क्या कुछ आपको मिलेगा। तो फिलहाल इसके अंदर आपको जो है यहाँ पर सबसे पहले दिखाई दे रहा है एक बैक कवर, जो कि ट्रांसपेरेंट बैक कवर है। यहाँ पर यूज़र इन्फॉर्मेशन गाइड आपको दी गई है, क्विक स्टार्ट गाइड यहाँ पर आपको दी गई। तो यही बस आपको मिलता है इस पैकेट के अंदर। साथ में आपको जो है सिम इजेक्टर पिन भी इसके अंदर मिल जाएगी। तो इन सभी को रखते हैं फ़िलहाल साइड में। उसके बाद आपको यहाँ पर मिलेगा आपका Realme 2 Pro। मैंने यहाँ पर जो ब्लू ओशियन कलर वेरिएंट था वो परचेज किया है। 4GB रैम इसमें मिलती है आपको, 64GB का इंटरनल स्टोरेज इस स्मार्टफोन में आपको मिलता है। तो स्मार्टफोन को भी साइड में रखते हैं। बॉक्स कंटेंट और देख लेते हैं कि यहाँ पर आपको बॉक्स के अंदर और क्या क्या मिलता है। तो यहाँ पर आपको एक USB केबल मिलती है, जो कि एक नॉर्मल USB केबल है। आपको यहाँ पर USB Type-C वाला जो है USB केबल नहीं मिलेगा। उसके बाद यहाँ पर मिलता है आपको पावर अडेप्टर। रेटिंग की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 5 वोल्ट 2 एम्पियर इसकी रेटिंग दी गई, यानी कि आपको जो है फास्ट चार्जिंग नहीं मिलती है Realme 2 Pro में। तो फिलहाल ये थे आपके बॉक्स कंटेंट जो कि आपको Realme 2 Pro के साथ में मिलते हैं। केस की क्वालिटी मुझे काफ़ी अच्छी लग रही है, लेकिन इसे हम बाद में यूज़ करेंगे। फ़िलहाल देखते हैं हमारा Realme 2 Pro। तो फिलहाल हम जो यहाँ पर रैपर लगा हुआ है, प्लास्टिक रैपर लगा हुआ है Realme 2 Pro पर, ये निकाल देते हैं और फ़ोन का ओवरव्यू मैं आपको देता हूँ। तो कुछ इस तरह से आपको दिखेगा आपका Realme 2 Pro। आप यहाँ पर देख सकते हैं, मैंने जैसा बताया ब्लू ओशियन वेरिएंट मेरे पास है। और सामने की तरफ यहाँ पर आपको एक नॉच दिया गया है, हल्का से ड्यू ड्रॉप वाला नॉच यहाँ पर आपको मिलेगा। और ऊपर की तरफ यहाँ पर आपको माइक मिल जाएगा, जबकि लेफ्ट हैंड साइड पे आपको यहाँ पर सिम ट्रे और उसके नीचे आपको वॉल्यूम कीज़ मिल जाएंगी। नीचे की तरफ आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको स्पीकर, USB पोर्ट, माइक और जो 3.5 mm वाला ऑडियो जैक है वो यहाँ पर दिया गया। राइट हैंड साइड पर आपको सिर्फ पावर की दी गई है। पीछे की तरफ आपको बिल्कुल ग्लास फिनिशिंग यहाँ पर मिलेगी, तो आपको कवर के साथ ही इसे यूज़ करना होगा। साथ में ये जो आपकी उंगली के निशान है उसको भी कैच करता है। और कैमरा सेटअप की बात की जाए तो डुअल कैमरा सेटअप यहाँ पर आपको मिलेगा। मेन सेंसर 16 मेगापिक्सल का है, जबकि जो सेकेंडरी सेंसर है वो 2 मेगापिक्सल का है। फ्रंट कैमरे की बात की जाए तो फ्रंट में यहाँ पर आपको 16 मेगापिक्सल का कैमरा दिया गया है। तो चलिए फ़ोन को ऑन कर लेते हैं और इसके फीचर्स आपको दिखाते हैं। तो फिलहाल मैं इसे सेट कर लेता हूं और सेट करने के बाद में यहाँ पर देखिए पासकोड मांग रहा है, तो पासकोड हम यहाँ पर दे देते हैं। उसके बाद में फिंगरप्रिंट, तो फिंगरप्रिंट भी मैं दे देता हूं। तो काफ़ी यहाँ पर जल्दी कैच कर रहा है फिंगरप्रिंट को। और उसके बाद में यहाँ पर जो फेस अनलॉक वाला फीचर है वो यहाँ पर बताया जा रहा है, तो इसके लिए भी हम यहाँ पर इनरोल कर लेते हैं। तो मुझे फ़ोन नीचे करना होगा थोड़ा। तो फिलहाल यहाँ पर आप देखेंगे तो मेरा स्मार्टफोन थोड़ा यहाँ पर आगे आ रहा है, क्योंकि मैं स्मार्टफोन से वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ पोको F1 से। तो यहाँ पर ये हो गया हमारा फेस अनलॉक वाला फीचर भी, यानी कि फेस डाटा हमारा ऐड हो गया है। यहाँ पर ColorOS 5 आपको मिलता है, एंड्रॉयड ओरियो 8.1 दिया गया है। तो फिलहाल आप देखेंगे अब हमारा Realme 2 Pro बिल्कुल ऑन हो चुका है। स्क्रीन आप देखेंगे काफ़ी अच्छी स्क्रीन है। यहाँ पर आपको 6.3 इंच की एक फुल HD+ डिस्प्ले मिलती है। और दोस्तों प्री इंस्टॉल ऐप्स की बात करें तो कोई ज़्यादा ऐप्स यहाँ पर आपको प्री इंस्टॉल नहीं दिए गए हैं। जो ColorOS के साथ में ऐप्स आते हैं वही ऐप्स यहाँ पर आपको मिलेंगे। सिर्फ यहाँ पर आपको जो है UC ब्राउज़र और अमेज़न वाला ऐप जो है
ऐसा दिया गया है जो यहाँ पर जो है अलग से दिया गया है। बाकी सभी जो फ़ोन के ऐप्स है वो आपको यहाँ पर मिल जाते हैं। तो स्क्रीन क्वालिटी मुझे काफ़ी यहाँ पर जो है अच्छी लग रही, काफ़ी ब्राइट लग रही। सेटिंग्स की बात करें तो कुछ इस तरह से यहाँ पर आपको सेटिंग्स मिलेगी, जिस तरह से आपको कलर OS में सेटिंग्स मिलती है। तो अगर आपके पास ओप्पो का कोई भी स्मार्टफोन है तो ठीक वैसी ही यहाँ पर आपको सेटिंग्स मिल जाएंगी। तो यहाँ पर फ़ोन के ऊपर यानी कि नोटिफिकेशन पैनल की बात की जाए तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कुछ इस तरह का नोटिफिकेशन पैनल यहाँ पर आपको मिल जाएगा, जिसे आप अपने हिसाब से जो है कस्टमाइज कर सकते हैं। अब हम चलते हैं फ़ोन के अबाउट सेक्शन में। तो यहाँ पर आप देखेंगे अबाउट फ़ोन, तो यहाँ पर फ़ोन के बारे में जानकारी दी गई है। डिवाइस नेम Realme 2 Pro, मॉडल नंबर यहाँ पर दिया गया है, कलर OS 5.2 मिलता है, एंड्रॉइड वर्जन 8.1.0 यहाँ पर दिया गया है, 4 GB का रैम मिलता है, Qualcomm Snapdragon 660 वाला प्रोसेसर यहाँ पर आपको दिया गया है। एंड्रॉइड सिक्योरिटी पैच लेवल मिलेगा आपको 5 सितंबर 2018 का। बात करें कि भाई कितनी स्टोरेज यहाँ पर आपको फ्री मिलती है, तो यहाँ पर हम वो दिखा देते हैं आपको। एडिशनल सेटिंग्स में ये आपको दिखाई देगी स्टोरेज, तो ये रहा एडिशनल सेटिंग और सबसे ऊपर यहाँ पर स्टोरेज। तो स्टोरेज जैसा कि मैंने बताया, मैंने 64 GB वेरिएंट यहाँ पर परचेज किया है, तो उसमें से यहाँ पर जो है 49.1 GB फ्री मिलती है, जिसमें से सिस्टम ने यूज़ की हुई 2.24 GB और आपको यहाँ पर जो है अवेलेबल है 46.9 GB, यानी कि 64 GB में से तकरीबन जो है आपको 46.9 GB फ्री मिलती है स्टोरेज के लिए। तो ये था आपका Realme 2 Pro। फिलहाल इसका कैमरा और चेक कर लेते हैं कि भाई कैमरा क्वालिटी कैसी है, लेकिन इसका जो फुल रिव्यू वो मैं बाद में करने वाला हूँ, लेकिन एक दो स्नैप्स तो मैं आपको फ़िलहाल जो है कैप्चर करके यहाँ पर दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर लाइटनिंग काफ़ी कम है, मैं आपको पहले ही बता देता हूँ, क्योंकि सिर्फ यहाँ पर एक ही मैंने जो है LED बल्ब लगाया हुआ है, फिर भी जो कैमरे की जो यहाँ पर क्वालिटी है वो मुझे ठीक ठाक लग रही है। आप देखेंगे काफ़ी अच्छा फ़ोटो यहाँ पर आया है और कलर भी काफ़ी ब्राइट यहाँ पर दिख रहे हैं। तो दोस्तों ये रहे कुछ कैमरा सैंपल्स जो कि फ़िलहाल मैंने अभी फ़ोटोज़ क्लिक किए हैं। आप देख सकते हैं इंडोर लाइटनिंग में कुछ इस तरह का फ़ोटो आपको यहाँ पर मिलेगा और ये फ़ोटो आप देख सकते हैं। मैं इसको जूम करके भी आप लोगों को दिखा देता हूँ कि किस तरह की डिटेल्स आपको इंडोर लाइटनिंग में मिल जाती है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं काफ़ी अच्छी डिटेल्स यहाँ पर आपको मिल रही हैं और जो कलर्स हैं वो काफ़ी अच्छे यहाँ पर दिख रहे हैं। फ्रंट कैमरे में आप देख सकते हैं नॉर्मल मोड में कुछ इस तरह का फ़ोटो आपको मिल जाएगा। कुछ यहाँ पर जो है पोर्ट्रेट मोड आप देख सकते हैं, पोर्ट्रेट मोड फ्रंट कैमरे से आपको जो है AI वाला पोर्ट्रेट मोड मिलता है, तो कुछ इस तरीके का पोर्ट्रेट मोड यहाँ पर आपको मिलेगा। बाहर ये मैंने सेल्फी लिए पोर्ट्रेट मोड के साथ में, तो इसमें भी काफ़ी डिटेल्स आपको दिख जाएंगी। तो दोस्तों ये था हमारा Realme 2 Pro का अनबॉक्सिंग वीडियो। इसका रिव्यू वीडियो मैं बाद में लेकर आने वाला हूं। तो अगर आपका Realme 2 Pro के बारे में कोई भी क्वेश्चन हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में आपको जो है Realme 2 Pro के सभी सवालों के जवाब मिल जाएंगे। फाइनली हम बात करते हैं यहाँ पर गिव अवे के बारे में। जी हाँ दोस्तों, आज के इस वीडियो में इसका गिव अवे करने जा रहा हूँ। तो गिव अवे के लिए बस आपको एक कमेंट करना है इस वीडियो के नीचे, इस वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है और वीडियो को शेयर करना है अपने दोस्तों के साथ में। दोस्तों इतना ही शेयर करना है ताकि इस वीडियो पर 1 मिलियन व्यूज़ हो जाए। जैसे ही 1 मिलियन व्यूज़ कंप्लीट हो जाएंगे, तुरंत जो मैं गिव अवे का रिजल्ट है वो यहाँ पर अनाउंस कर दूंगा। तो दोस्तों आशा करता हूँ आज का वीडियो आपको पसंद आएगा, तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद दोस्तों आज का वीडियो देखने के लिए।